हाय फ्रेंड्स। दोस्तों, अगर आप अपने लिए एक पीसी असेंबल करना चाहते हैं या एक पीसी लेने के लिए, एक कंप्यूटर लेने के लिए है बेकरार, तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे अपने बजट के अनुसार एक फास्टर बढ़िया परफॉर्मेंस वाला पीसी कैसे असेंबल करेंगे। दोस्तों, मेरा नाम है संजीव और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द अनस्टॉपेबल पावर। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले पीसी लेने के लिए हमें चाहिए होता है, पीसी बनाने के लिए मेन जो है एक कैबिनेट, ताकि हम एक बढ़िया सा पीसी असेंबल कर सके। एक सिस्टम यूनिट, एक कैबिनेट जिसमें हम अपने पूरे पीसी को, अपने सारे कंटेंट जो उसमें डालेंगे वो हमें लेना है। दोस्तों, मार्केट में जो एक कैबिनेट है, एक सिस्टम यूनिट जो बॉक्स है, उसको आप मार्केट से ले सकते हैं। मार्केट में वो आपको जो है 800 रुपए का मिल सकता है। 800 रुपए से लेके 1000 रुपए का आपको नॉर्मल जो है, अगर कम बजट है आपका वो ले सकते हैं। अगर आप बनाना चाहते हैं गेमिंग या हाई क्वालिटी का पीसी, तो उसके लिए आप जो है बढ़िया क्वालिटी का, अगर आपका बड़ा बजट है तो आप जो है 3 से 5,000 10,000 का भी कैबिनेट ले सकते हैं। लेकिन आप अगर कम बजट में बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आप 800 से लेके 1000 रुपए का ही खर्चा करें, क्योंकि इसमें आपका जो है अच्छा कैबिनेट मिल जाएगा मार्केट में। दोस्तों, सेकंड हमारा कंपोनेंट आता है वो है एसएमपीएस। तो एसएमपीएस जो है स्विच मोड पावर सप्लाई, एक पावर सप्लाई यूनिट है जिससे हमारा कंप्यूटर को सप्लाई आती है। मार्केट में ये जो दोस्तों 400 रुपए से लेके 500 800 तक मार्केट में अवेलेबल है, जो लोअर कॉस्ट में आते हैं। लेकिन अगर आप हाई कॉस्ट की तरफ जाते हैं तो आपको 1500 रुपए से लेके 3000 4000 की भी पावर सप्लाई आपको मिलती है। लेकिन अगर आपका कम बजट है तो आप जो है 500 वाट का, 450 से 500 वाट का मार्केट में ले सकते हैं। उसमें बहुत सारे कनेक्टर्स लगे होते हैं। आपका 24 पिन का साटा के लिए कनेक्टर, 8 पिन का अलग से कनेक्टर, 4 पिन की पावर सप्लाई, मतलब आपकी हर वोल्टेज का जो भी रिक्वायर्ड रहती है वो आपको जो है 500 रुपए से लेकर 800 रुपए के बीच भी मिल जाएगी। अगर आप जाते हैं लग्जरी की तरफ, काफी कॉस्टली, जिसमें ब्रांडेड की बात आती है, तो उसमें आपको काफी महंगे पड़ेंगे। तो आप क्या करते हैं, एक एसएमपीएस आप लोकल मार्केट से भी एक बार पता कर लीजिए, आपको वहां से मिल जाएगी। तो आप जो है एक बढ़िया क्वालिटी का भी ले सकते हैं। आप 500 रुपए का जो है कम बजट में ले सकते हैं, 500 या 400 500 में आपको पड़ जाएगा। कई बार ये है, ये सिस्टम यूनिट यानी कि कैबिनेट के साथ भी ये मिल जाता है। अब तीसरा और मेन कंपोनेंट वो आता है हमारा मदरबोर्ड। आपको एक मदरबोर्ड खरीदना है मार्केट से। जो ये मदरबोर्ड है मार्केट में आप वो ले जो आपकी लेटेस्ट जनरेशन को जो है रिक्वायर है। मतलब अगर आप देख लीजिए 6 जनरेशन आपको रिक्वायर्ड है, 7 बनानी है या 8 बनानी है, तो आप उसके हिसाब से एक जो है सिस्टम यूनिट के लिए, अपने कंप्यूटर बनाने के लिए एक मदरबोर्ड लेंगे। मदरबोर्ड आप मैं अभी बात करूंगा सिर्फ और सिर्फ 7 जनरेशन की। तो 7 जनरेशन का अगर मदरबोर्ड लेते हैं, 6 भी लेना चाहते हैं तो भी कोई बात नहीं। तो उसके लिए आपको जो है 4000 से लेके 10,000 तक आप बढ़िया सा एक मदरबोर्ड ले सकते हैं। जो मदरबोर्ड है वो आपको हाई रेंज में भी मिलेगा। उसमें क्या होता है, एक्स्ट्रा कंपोनेंट लगे होते हैं, कुछ और फीचर्स साथ में इनबिल्ट होते हैं, जैसे उसमें ग्राफिक्स कार्ड जो आपको अलग से नहीं लगाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप 4000 का भी मदरबोर्ड लेते हैं जो आपकी 7 जनरेशन को सपोर्ट करता है, 6 और 7 को, जो तो आप ये ले सकते हैं। इसमें आपका जो है 1 GB तक तो इंक्लूडेड, 1 से 2 GB तक आपको ग्राफिक्स कार्ड भी मिल जाएगा। साथ में आपके बहुत सारे इसमें स्लॉट्स दे रखी होती है। आप 64 GB तक रैम भी लगा सकते हैं, लेटेस्ट जनरेशन का आप 7 जनरेशन का प्रोसेसर भी लगा सकते हैं। तो इससे आप जो है 4000 रुपए में कम बजट का भी अपना जो मदरबोर्ड बना सकते हो। मैं आपको बताता हूँ लोकल मार्केट में जो है ये मदरबोर्ड आपको 4000 से लेके 6000 तक मार्केट में पड़ेगी। अगर आप जैसे गीगाबिट का मैं मदरबोर्ड बता रहा हूँ आपको, तो ये गीगाबिट का जो मदरबोर्ड है ये आपको जो है 4 से 5,000 के बीच में मिल जाएगा। और ये अलग कंपनी का लेते हो तो आपको 8,000 का, 10,000 का, 12,000 तक, 15,000 का भी आप ले सकते हैं। कम बजट है तो आप सिर्फ और सिर्फ 4000 का ले लीजिए, 4 से 5 कम बजट में ले सकते हैं। ज्यादा बजट है तो आप जो है 10,000 12,000 का भी ले सकते हैं। जैसे आप अपना जो असूस का ले सकते हैं, गीगाबाइट का हाई क्वालिटी में ले सकते हैं, आप इंटेक्स का ले सकते हैं, और भी बहुत सारे मदरबोर्ड है जो आपको गेमिंग के लिए जो है रिक्वायर होती है। अब इसके आगे जो मदरबोर्ड तो आपने ले लिया, इसके बाद हमारी बात आती है सीपीयू लेने की, एक प्रोसेसर लेने के लिए। तो अब प्रोसेसर अगर बात आती है हमारे, अगर i3 लेते हैं दोस्तों, तो i3 आपको मार्केट में जो है हमारा 9000 से स्टार्ट, मतलब 8000 से लेके आपको 9000 में मिल जाएगा, जो लोकल होगा। इसकी भी आपकी बैंडविड्थ अलग अलग मॉडल है, जैसे आपका 7400 7500 और 7600, इसमें के भी है। आपको बताया तो एक, अगर आपका मान लीजिए 7600 लिखा है, एक में 7600 के लिखा है, के में क्या होता है वो अनलॉक्ड होता है, मतलब आपकी उसकी फ्रिक्वेंसी को जो है बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। तो आप i3 भी ले सकते हैं, i5 भी ले सकते हैं, i7 भी ले सकते हैं। इसमें क्या रेट जो है कम ज्यादा होते रहते हैं, क्योंकि इसमें अलग अलग मॉडल होते हैं।
अलग अलग इसके जो है रेंज होती है, इसकी बैंडविड्थ होती है, तो आप इसके हिसाब से ले सकते हैं। अगर आपकी ज़्यादा बजट है तो आप जो है हाई क्वालिटी का ले लें, अगर आपका कम बजट है तो आप लो क्वालिटी का भी ले सकते हैं। तो आपका अगर लो क्वालिटी में लेते हो तो i3 आपको पड़ेगा जो है 8 से 9 हज़ार के बीच में। अगर थोड़ा सा एसी मॉडल में आप हायर मॉडल लेते हो तो वो आपका पड़ेगा 13 हज़ार के आसपास में। अब बात आती है हमारी i5 की, तो i5 मिड रेंज में होती है। मिड रेंज में आप जो है अपनी 13 हज़ार से लेके 14 हज़ार, 15 हज़ार, 17, यहाँ तक कि 18 हज़ार का आपको पड़ेगा जो इसका हायर है। अगर बात आती है हमारी i7 की, तो i7 आपको मार्केट में जो पड़ेगा वो आपका 22 हज़ार से लेके 30-35 हज़ार तक, 36 हज़ार का भी आपको पड़ेगा। आप एक बार मार्केट में पता कर लीजिए, ऑनलाइन भी यहाँ पे आपको सस्ता मिलता है, वहां से ले लीजिए। आप i5 ले लीजिए, क्योंकि i5 आपको 16 हज़ार के आसपास में मिल जाएगा अगर आपका जो है मिड रेंज का बजट है। अगर आपका उससे भी कम है तो आप जो है 8 हज़ार का जो है 8 से 9 हज़ार के बीच में आप i3 ले सकते हैं। अब बात आती है दोस्तों रैम, DDR4 रैम आपके सिस्टम के लिए, लेटेस्ट जनरेशन के लिए रिक्वायर्ड है, तो आप DDR4 रैम लीजिए। अगर आप 4 GB की रैम लेते हो तो 4 GB आपके 2500 में पड़ेगी। अगर आप थोड़ी सी बड़ी लेते हैं, मतलब 8 GB की लेते हो, तो वो आपको पड़ेगी 5 से 6 हज़ार के बीच में। यही इसके भी हमारी अलग अलग फ्रिक्वेंसी है, अलग अलग मॉडल, अलग अलग कंपनी की इसकी रेंज है। कोई आपको लाइफ टाइम वारंटी देता है, कुछ 1 ईयर, 10 ईयर, 5 ईयर की देता है, तो इसके ऊपर भी आपका जो है रेट डिपेंड होता है। तो अगर आप मिड रेंज में जाते हो तो आपको जो है 4 GB आपको 2500 रुपये के आसपास में मिल जाएगी। अगर आप लेते हैं 8 GB की, तो वो आपको 5 से 6 हज़ार के बीच में मिल जाएगी। तो ये भी आप लोकल में पहले पता कर लीजिए सारे रेट को, बाद में आप ऑनलाइन भी आप चेक कर लीजिए, जहाँ पे आपको सस्ता पड़ता है वहां पे से ले लीजिए। अब बात आती है दोस्तों हमारी हार्ड डिस्क ड्राइव, मतलब जिसमें आपको अपना डाटा स्टोर करेंगे। आप जो है कम से कम, अगर आप कम बजट है तो आप 320 की भी ले सकते हैं, 500 की भी ले सकते हैं, और 1 TB या 4 TB की, 4 TB की भी ले सकते हैं। अगर आपका बिल्कुल कम बजट है, आप सिर्फ और सिर्फ अपनी नीड्स के लिए लेना चाहते हैं, तो उसमें आप जो है कम बजट में 320 GB ले सकते हैं। वो आपको यहाँ से 1200 रुपये के बीच में पड़ेगा। अगर 500 GB का आपका जो रिक्वायर्ड है वो 1800 से लेकर 2000-2500 के बीच में आपको ये हार्ड डिस्क पड़ेगी। अगर लोकल मार्केट में लेते तो और रेट आपके कम हो सकते हैं। अगर बात करें हम जो 1 TB की, तो 1 TB की जो आपकी हार्ड डिस्क है वो 3000 से लेके 3500 के बीच में आपको पड़ेगी। इससे कम भी आपको मिल सकती है, वो अलग अलग आप शॉप पे जा सकते, एक बार कंफर्म कर लीजिए। लेकिन मैं बताता हूँ कि हार्ड डिस्क की अलग अलग स्पीड होती है, इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है अलग अलग कंपनी की हो सकती है। और दोस्तों बात आती है अगली हमारे सिस्टम के लिए कीबोर्ड एंड माउस की। तो कीबोर्ड और माउस कॉम्बो ले सकते हैं, कम बजट है तो आपको 400 रुपये में मार्केट में मिल जाएगा। अगर आपका थोड़ा बढ़िया क्वालिटी में लेना चाहते हैं तो वो ही कीबोर्ड आपको थोड़े एडवांस होंगे, तो आप 1000 रुपये में ले सकते हैं। आप जो है 2000 का भी ले सकते हैं। गेमिंग जो इसमें आपके दो टाइप्स आते हैं, एक मल्टीमीडिया हो सकता है, एक स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड जो है आपको 300 से 400 रुपये के बीच में लोअर में आ जाएगा। और अगर आप मिड रेंज में लेना चाहते हो तो वही आपका कॉम्बो जो है 800 रुपये के आसपास में मिल जाएगा। अगर बात आती है हमारी हायर वर्जन के, 2000-3000 के आसपास में आपको ये पड़ेगा। उसमें आप गेमिंग के लिए, आप जहाँ बढ़िया क्वालिटी की मल्टीमीडिया सिस्टम बनाना चाहते हो तो उसके लिए आपकी ये। और दोस्तों बात आती है हमारी जो है एक स्क्रीनिंग की, तो स्क्रीन आप सेलेक्ट कर लीजिए अपने लिए। अगर कम लेना चाहते हो तो आपके 15 इंच की बहुत कम आएगी, मतलब वो 3 से 4-5, 3000 के आसपास, 3 से 5 के बीच में मिलेगी। अगर आप 18.5 इंच की लेना चाहते हैं तो 18.5 इंच की आपके 5 से 6 हज़ार के आसपास में आएगी। और इससे थोड़ी बड़ी लेना चाहते हैं, 15 इंच की लेना चाहते हैं, HD स्क्रीन जो है वो आपकी इससे थोड़ी महंगी होगी, वो आपकी 8 से 10 हज़ार के बीच में आपकी पड़ेगी। अब ये तो थी हमारे स्क्रीनिंग। तो इसके बाद हमारा आता है एक DVD राइटर। तो अगर आप CD और DVD का यूज़ करते हैं तो उसके लिए आप एक DVD कॉम्बो ले सकते हैं। DVD कॉम्बो में बताया तो इसमें कॉम्बो में क्या होता है, आप CD और DVD बना भी सकते हैं और चला भी सकते हैं। मतलब इसमें अगर CD आपको बनानी पड़ती हैं, CD कॉपी करनी पड़ती हैं, तो उसके लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो आप CD कॉम्बो मार्केट से ले सकते हैं। आपको जो है 800 रुपये से लेके 1000 रुपये, 1200-1500 तक आपको मार्केट में मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप गेमिंग खेलना चाहते हैं, इससे आपको ग्राफिक्स का काम करना चाहते हैं, तो आप अपने लिए एक जो है ग्राफिक कार्ड मार्केट से परचेज कर सकते हैं। मार्केट में बहुत सारे आपके ग्राफिक्स कार्ड हैं, 10,000 से जो है हाई क्वालिटी में आपको मिल सकते हैं। मतलब DDR5 जो आजकल लेटेस्ट चले हैं, 1050, 1060, 1080, ये आपके कुछ मॉडल है। हमारे एनवीडिया आप ले सकते हैं, AMD ले सकते हैं। इसमें से अगर आपका ज़्यादा बजट है तो आप एक्स्ट्रा जो है 10,000 रुपये खर्च करके 10 से 15 के बीच में आप 2 GB, 3 GB, 4 GB का आप ग्राफिक कार्ड अपने लिए ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी टोटल रिक्वायरमेंट जो मैंने आपको बता दी एक PC असेंबल करने के लिए। सबसे पहले आप एक कैबिनेट लीजिए, कैबिनेट के बाद जो है
उसके लिए सप्लाई सेलेक्ट कर लिए, सप्लाई के बाद आप मदरबोर्ड के बाद आप एक सीपीयू सेलेक्ट कर लीजिए, आपको कैसा सीपीयू चाहिए अपने सिस्टम के लिए। एक रैम सेलेक्ट कर लीजिए, रैम के साथ एक हार्ड डिस्क ले लीजिए, कीबोर्ड माउस एक स्क्रीन ले लीजिए। स्क्रीन के बाद अगर आप चाहते हैं डीवीडी राइटर लेना चाहते हैं तो वो भी आप ले सकते हैं अपनी सिस्टम बनाने के लिए। अगर आप गेमिंग पे लेना चाहते हैं, गेमिंग पीसी बनाना चाहते हैं, उसके लिए भी ग्राफिक कार्ड ले लीजिए। तो इसको टोटल आप लेके एक अपने लिए बढ़िया सा पीसी असेंबल कर सकते हैं। आप मैं आपको ये बता देता हूँ कि अगर आप मार्केट में जाके आप सारे सिस्टम लेते हैं, सारे जो है शॉप बाय शॉप जो है आप जाते हैं, तो वहाँ पे आप एक बार कंफर्म कर लेंगे तो आपको जो है कम रेट पे भी आपको मिल जाएगा। अगर आप ऑनलाइन भी सिलेक्ट करते हैं तो ऑनलाइन से लेने से पहले एक बार सारे रेट कंफर्म कर लीजिए, मार्केट में क्या मिल रहा है, ऑनलाइन जहाँ से आपको सस्ता पड़ता है आप वहाँ से ले लीजिए। दोस्तों ये थे कुछ टिप्स आपके सिस्टम से रिगार्डेड। उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है। अगर आपका कोई सुझाव या कोई सवाल हो तो मुझे नीचे कमेंट जरूर करें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।